Assalamu alaikum everyone, this is Waqas Mushtaq and you are watching Waqas Mushtaq Vlogs. Well basically आज कुछ डिफरेंट चीज़ आपके लिए लेकर आया हूँ। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि एक पेंडेमिक चल रहा है, कोरोना वायरस का इशू चल रहा है, लेकिन इसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अपने घरों में खांसी की शिकायत हुई हुई है। दे कंसेक्यूटिवली कफ फॉर नो रीजंस एंड अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना वायरस के पेशेंट तो नहीं है लेकिन दे आर कफिंग रेगुलरली। तो एक छोटी सी एक रेसिपी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा मैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी चाय है। इट्स अ हर्बल टी। आप इसको बना के पी सकते हैं और इसके पीने के साथ साथ आपका जो इशू है खांसी का, योर कफिंग इशू विल रिजॉल्व। तो चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हो सकते हैं जो आपकी इस खांसी को बहुत ही अच्छे से रिलीफ दे सकता है। Well guys, for this herbal tea we require 3 main ingredients. We need green tea leaves, सब्ज़ चाय की पत्ती। इसके साथ साथ वी नीड 2 टीस्पून टेफ, जिसे हम नाम देते हैं या जिसे हम कहते हैं खाकशीर, और इसके साथ साथ एक बहुत ही छोटा टुकड़ा सिनेमन का, दारचीनी। ये वो 3 मेन इंग्रेडिएंट्स हैं जो इस चाय में आप शामिल करेंगे। सो गाइस, व्हाट नाउ वी हैव टू डू इज़ कि पानी मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया है, इट्स ऑलमोस्ट बॉइलिंग। अगर आप 1 कप हर्बल टी बना रहे हैं एक बंदे के लिए, तो आप क्या करेंगे कि 2 चाय के चम्मच खाकशीर आप इसमें डालेंगे और पानी से उसको धो लेंगे। धोने का तरीका सिर्फ और सिर्फ सिंपल इसका ये है कि आपने 2 चाय के चम्मच खाकशीर डाला, डालने के बाद आपने इसमें पानी डाला, ऊपर एक लेयर बन जाएगी, उस लेयर को आपने गिरा देना है। पूरा पानी आप गिरा देंगे। सो दिस विल बी द थिकनेस ऑफ दैट स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट जिसे हम कहते हैं खाकशीर, या इंग्लिश में आप उसको कहते हैं टेफ। ये आपका इस टाइम मौजूद है। और सो गाइस, इस कप में मैंने डाल दी है ये सब्ज़ पत्ती ग्रीन टी, और इसके साथ साथ इसमें मैं डाल रहा हूँ खाकशीर जो मैं धो चुका था, वो भी मैं इसमें डाल देता हूँ। और इसके साथ दारचीनी, ये भी मैं इसके अंदर, सिनेमन का टुकड़ा वो मैं डाल देता हूँ। कोशिश करें इससे भी थोड़ा सा छोटा कर लें क्योंकि 1 कप आप ले रहे हैं, इतना मैंने वापस बचा लिया है। और इसके साथ अब मैं इसके अंदर डाल दूँगा जो पानी मैंने बॉईल किया था वो। और इसके बाद कोई भी लिड इसके ऊपर आप रख लें ताकि इसको थोड़ा सा स्टीम में पकाना है। सो गाइस, 2 मिनट ऑलमोस्ट गुजर चुके हैं। अब क्या करना है कि स्टीम इसको मिल गई है। व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू स्टर दिस टी, क्योंकि खाकशीर जो है वो नीचे बैठ जाती है। तो अच्छे से आप इसको स्टर करेंगे। स्टर करने के बाद मैंने ट्रांसपेरेंट आपके लिए मग लिया है सो दैट आप इसको देख सको, और स्ट्रेनर में आपने स्ट्रेन कर लेना है इसको। दिस इज द कलर ऑफ दिस स्पेसिफिक टी, और ये आप पिए, आई बेट कि आपकी खांसी will flow. So stay tuned and keep watching Waqas Mushtaq Vlogs. दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह।